थोड़ा टाइमिंग कवर बंद कर लेते हैं पूरा पूरा इसको निकाल लेते हैं ये टाइमिंग बेल्ट है टाइमिंग बेल्ट का ये पकड़ लेते हैं बेल्ट निकाल लेते हैं टाइमिंग पुली की जो बोल्ट है ये ऐसे खोलते हैं जैसे यहाँ पर आगे तो तरीके से टाइमिंग निकाल लेते हैं थोड़ा सा लेते हैं आगे इसको बंद कर लेते हैं कंप्लीट कर लेते हैं तो बोल्ट से तरीके से ये सब रोक लेते हैं दोस्तों क्रैंक सेट करते हैं वो भी करके चलेंगे और सब ये जो सीधा कवर है खत्म कर लेते हैं उसके बाद एडिट करने के बाद दोस्तों ये ऑयल फिल्टर का माउंट है ये खोल लेते हैं ये डालते हैं इसमें